दोस्तों इसको स्टार्ट करने के बाद बहुत ज़्यादा एयर आ रहा है अंदर। दोस्तों मास्क यूज करने का बहुत सारे फायदा है और दोस्तों बहुत सारे प्रॉब्लम भी है। दोस्तों अगर आप हर दिन मास्क पहनकर रहते हो तो आपका बॉडी में ऑक्सीजन का जो लेवल है ये कम हो जाता है। तो दोस्तों आपका इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व करने के लिए एक छोटा सा गैजेट बनाया है। दोस्तों ये गैजेट आपको हर टाइम 24/7 आपको ऑक्सीजन का सप्लाई करता रहेगा। इसका वजह से दोस्तों आपका बॉडी में ऑक्सीजन का जो लेवल है ये दोस्तों हमेशा सही रहेगा। और दोस्तों इसको रखना भी बहुत आसान है, आप अपना पॉकेट में या कहीं पे भी इसको रख सकते हो। हे गाइस, वेलकम बैक टू आइकॉनिक साइंस। दोस्तों कोरोना सेफ्टी गैजेट का जो सीरीज चल रहा है उस सीरीज में आज हम बनाएंगे एक मिनी वेंटिलेशन मशीन। दोस्तों सबसे पहले हम लेंगे हमारा प्यारा सा पीवीसी पाइप का सीट, जिसको हमने हमारा जितना भी प्रोजेक्ट है सब में इस्तेमाल किया है। इसके बाद दोस्तों हम इसको छोटे छोटे टुकड़े में कन्वर्ट कर देंगे और इसका जो साइज है ये दोस्तों 5.5 सेंटीमीटर और दोस्तों इधर वाला है 8 सेंटीमीटर। इसका भी साइज हम बोल देते हैं। दोस्तों ये दोस्तों 8 सेंटीमीटर रहेगा और दोस्तों इसका जो ये वाला पार्ट है इसका साइज हमने
टेस्ट करके भी देख लेते हैं वर्क कर रहा है कि नहीं। दोस्तों आप देख सकते हैं ये वर्क कर रहा है, इसका मतलब हमारा जो मास्क है इसका अंदर ये एयर देता रहेगा। अब दोस्तों इसको थोड़ा सा चार्ज करके भी दिखा देते हैं। दोस्तों इसका जो लाइट है ये दोस्तों ग्लो हो रहा है, आप देख सकते हो। अब दोस्तों एक मास्क लेंगे और दोस्तों इसका यहाँ पे एक छोटा सा होल करना है। दोस्तों होल छोटा सा ही करना है क्योंकि दोस्तों अगर ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो बाहर से एयर आ जाएगा। इसका अंदर हमारा जो पाइप है इसको हम डाल देंगे और दोस्तों ग्लू गन की मदद से इसको अच्छे से सील कर देंगे। दोस्तों अगर इस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और दोस्तों जरूर सब्सक्राइब करना। दोस्तों इसी तरह हमें सपोर्ट करते रहना। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप घर में रहिए, सेफ रहिए।